Good morning, students. So now let's start with your new lesson of your E.V.S book. Lesson number 18, Birds, Beaks and Claws. So यहाँ पे different birds होते हैं, different beaks. Beaks means जो उनकी चोंच होती है, and claws. Claws are the nails which are present on the feet of birds. क्लोज क्या होते हैं? जो स्मॉल और डिफरेंट शेप्स के नेल्स प्रेजेंट होते हैं बर्ड्स के फीट पर. सो इन दिस video we will discuss about the beaks of the birds, and in the next video we will discuss about claws and feet. So now let's start. Beaks of birds. So जो beaks और claws होते हैं birds के, from that beaks and birds, because different birds have different types of beaks. जो उनकी चोंच होती है different birds की different types की होती है, even color is also different, and same with the claws. So beaks and birds of birds, what does they tell us? हमें क्या बताते हैं कि kind of food जो उनकी beak है, that tells us the kind of फूड दे ईट, कि कैसे टाइप का जो फूड है वो बर्ड्स ईट करते हैं, एंड मोर ओवर हाउ दे ईट देयर फूड, कि वो अपना फूड खाते कैसे हैं और किस टाइप का फूड ईट करते हैं. सॉफ्ट फूड ईट करते हैं, हार्ड ग्राउंड से फूड, अंडर द ग्राउंड फूड ईट करते हैं, अंडर द डिफरेंट. ओके, सो मोस्ट बर्ड्स use their beaks. So these are the uses of beaks which the bird uses their beak for. First one is to get food. In order to get food they use their beaks. वो अपने चोंच से कोई भी worm है या insect है या कुछ भी seeds हैं, they pick up and they eat that. तो वो उसे उठाते हैं अपनी चोंच से और खा लेती हैं. So first one is get food. Then is कैरी बिल्डिंग मटेरियल टू मेक नेस्ट. अब उन्हें नेस्ट बनाने के लिए भी डिफरेंट मटेरियल्स की रिक्वायर्ड होती है. फॉर एग्जांपल स्मॉल स्टिक्स, तो वो स्टिक्स भी वो अपनी बीक से ही उठाते हैं. दे पिक अप एंड दे मेक देयर नेस्ट. एंड द थर्ड वन इज प्रोटेक्ट देमसेल्व्स फ्रॉम देयर एनिमीज. कुछ बर्ड्स जो होते हैं दे यूज देयर बीक्स टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास क्रेन्स हैं या डिफरेंट टाइप्स के बर्ड्स हैं, ईगल है, वल्चर है. दे फाइट विद देयर एनिमीज विद देयर बीक्स. वो अपनी चोंच से ही अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं अपने दुश्मनों से. सो दीज आर ऑल द यूजेस ऑफ बीक्स. नाउ कमिंग अप टू टाइप्स ऑफ बीक्स. बीक्स डिफरेंट टाइप्स की होती हैं. सो इन दिस लेसन विल डिस्कस अबाउट 8 टाइप्स ऑफ बीक्स. ओके, फर्स्ट वन इज स्ट्रॉन्ग, शार्प एंड कर्व्ड बीक्स. स्ट्रॉन्ग मीन्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती हैं, मजबूत. शार्प एंड कर्व्ड, यू कैन सी द शेप्स ऑफ काइट, हॉक, आउल, वल्चर, even eagles, they have sharp, strong and curved beaks, curved formed. Why they have? Because these birds जो होते हैं इनको हम बोलते हैं birds of prey. इनकी इतनी sharp और curved beaks इसलिए होती हैं so that they can easily tear the flesh जो मांस होता है different birds का, they can easily tear it and they can moreover eat it. जो ईगल्स होते हैं या वल्चर होते हैं, व्हाट दे डू, वो क्या करते हैं, अपने किसी भी दूसरे एनिमल को जो भी उनका फूड है दे पिक आउट दैट एंड देन दे टेयर इट्स फ्लैश एंड देन दे ईट इट. ओके, यूजिंग देयर बीक. सेकेंड वन इज शॉर्ट, हार्ड एंड हॉर्नी बिक्स. शॉर्ट, हार्ड एंड हॉर्नी एंड मोर ओवर कोन शेप्ड. कोन की ये शेप्ड होती है ना, ठीक है. सो दीज ऑल हैव कोन शेप्ड बीक्स, यू कैन सी. स्पैरो, pigeon, finch and peacock, these have the cone, short and hard shaped, so that they can crush जो hard nuts होते हैं. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास डिफरेंट सीड्स होती हैं, ग्रेन्स, दालें होती हैं, मक्की होती है, एंड they can crush that
and more they can pick them easily and eat them. So they have very horny and cone shaped beaks. थर्ड वन इज हुक्ड बीक. हुक्ड बीक या फिर आप बोल सकते हो कर्व्ड बीक, जो पैरट की हुक्ड बीक होती है. पैरट हैज गॉट कर्व्ड बीक, अ रेड कलर बीक, सो दैट ये जो इजीली जो डिफरेंट डिफरेंट हार्ड नट्स होते हैं उन्हें क्रश कर सके, क्रैक कर सके, एंड इट कैन हार्ड जो फ्रूट्स होते हैं उन्हें भी क्रैक करके ईट कर सके. फॉर एग्जाम्पल ग्वावा होता है. ओके, so different hard fruits and nuts also. and moreover जो पैरेट होता है, जो अपर पार्ट होता है पैरेट, फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं वी मूव द लोअर पार्ट ऑफ आवर टीथ. बर्ड्स डू नॉट हैव टीथ. बर्ड्स के जो दांत होते हैं, बर्ड्स डू नॉट हैव देम. बर्ड्स के दांत नहीं होते हैं, इंस्टेड दे हैव बीक्स. ओके, सो पैरट क्या करता है, वो अपने अपर पार्ट को, नॉट द लोअर वन, इट मूव्स द अपर पार्ट ऑफ इट्स बीक. फोर्थ वन इज स्ट्रॉन्ग, हैवी एंड चीजल शेप्ड बीक. जो वुड पेकर होता है उसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग, हैवी और चीजल मीन छेनी की शेप की तरह की बीक होती है. वो क्या करता है, फॉर एग्जाम्पल ट्री है, ट्री में भी हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वॉर्म्स प्रेजेंट होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं. सो वुड पेकर क्या करता है, वो उस ट्री को इतने मतलब बाक करता है, टैप करता है उसके बाक पर, वहाँ पर, और वहाँ पे होल्स कर देता है. बाक में उसके ट्री के होल्स क्रिएट कर देता है वो छोटे छोटे, और उन होल्स में से वो इंसेक्ट्स को कैच करके एंड ईट कर लेता है जो भी उसके ट्री के बाक में होल्स हैं. Now the fifth one is long, slender and pointed beak. जो हुप्पू होता है उसकी एक लॉन्ग, स्लेंडर और पॉइंटेड टाइप्स की बीक होती है, ताकि इनकी ये किस लिए होती है इतनी लॉन्ग बीक, ताकि जो भी हाइडिंग प्लेसेस में इंसेक्ट्स होते हैं, छुपे हुए प्लेसेस में, बहुत ही अंदर अंदर जो इंसेक्ट्स होते हैं, दे ईजिली कैन पिक देम आउट. ठीक है, पॉइंटेड टाइप की शार्प बीक होती है, और ये अपनी बीक से ही यहाँ से अपने फूड को पिक करते हैं, इंसेक्ट्स को पिक करते हैं एंड देन ईट देम. एंड अनदर एग्जाम्पल ऑफ स्लेंडर बीक इज कैटल ईगर्ट. सिक्स्थ वन इज ब्रॉड एंड फ्लैट बीक. ब्रॉड चौड़ी सी एक फ्लैट बीक होती है डक की. किस लिए, मोर ओवर जो डक की बीक होती है ना, उसके दोनों साइड्स में एक स्मॉल स्मॉल होल होता है. तो डक क्या करती है, जो भी पोंड्स में, आपने पोंड्स में ही ज़्यादातर डक को देखा होगा, पोंड्स में मडी वाटर होता है, तो उस मडी वाटर में से डक्स क्या करती है, मडी वाटर, एंड वो जो मडी वाटर होता है वो इस होल में से पास आउट हो जाता है, टाइनी होल, एंड वो टेक करती है, और जो इंसेक्ट्स बचते हैं, इंसेक्ट्स वो वहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं, एंड वॉर्म्स जिसे वो इजीली ईट आउट कर सकती है. टेक्स द मडी वाटर फ्रॉम द पोन्ड्स और रिवर्स, एंड देन द वाटर जो होता है वो पास आउट हो जाता है, और जो इंसेक्ट्स और वॉर्म्स रहते हैं दैट इट कैन ईजिली ईट देम आउट. सेवेंथ वन इज लॉन्ग, थिन एंड कर्व्ड बीट. जो सनबर्ड होता है वो नेक्टर को सक करता है फ्लावर्स में से. नेक्टर जो स्वीट जूस होता है रिस्पॉन्सिबल फॉर पोलन ग्रेन्स. ठीक है, सो सनबर्ड की बहुत ही थिन, पतली सी और कर्व्ड बीक होती है, ताकि ये इजीली नेक्टर को सक कर सके फ्लावर्स में से. एंड द लास्ट वन इज शॉर्ट एंड ब्रॉड बीक. जो स्वेलो होता है इसकी जो क्या होती है, शॉर्ट और ब्रॉड बीक होती है. इवन जो इसका माउथ होता है ना, वो बहुत ही स्टिकी होता है, यानी कि ईजिली स्टिक कर जाता है, और जब ये फ्लाई करता है तो ये अपनी बीक ओपन, अपनी चोंच, अपना माउथ ओपन करके फ्लाई करता है, और जो भी एयर में, एटमॉस्फेयर में इंसेक्ट्स, डिफरेंट डिफरेंट इंसेक्ट्स प्रेजेंट हैं, वो ईजिली इसके माउथ में स्टिक कर जाते हैं, एंड इट कैन, टाइनी टाइनी इंसेक्ट्स, इट कैन ईजिली ईट देम. So this is all about the beaks, and for the claws
we'll discuss in the next video. Thank you.